हेलो दोस्तों, मैं हेमंत शर्मा हाजिर हूँ एक न्यू वीडियो लेके। तो आज की वीडियो में आपको बाडूवाड़ा देवता कांगरी धार के पास का व्यू दिखाएंगे। तो ये आसपास का व्यू है। जन्नत का नज़ारा है। जन्नत का नज़ारा है। चारों ओर हरियाली ही हरियाली। और आपको बता दूँ, आज हरी साजी भी है, जिसमें कि सभी देवी देवताओं की पूजा होती है और सारे मंदिरों में यहाँ पूजा होती है। और ये नीचे तत्ता पानी का सतलुज आप सामने दिखाई दे रही है, सतलुज नदी। और इस सामने आसपास की पहाड़ी है। एक सुंदर नज़ारा आपको देखने को मिल रहा है। ऐसा ब्यूटीफुल नेचर आपको कहीं भी नहीं देखने को मिलेगा। चारों ओर हरियाली से भरा पड़ा हुआ यह जंगल अपनी प्रकृति सौंदर्य का गुणगान करते हुए, ये देखिए। आप सभी से रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर ज़रूर करें और चैनल को जितना अधिक हो सके सब्सक्राइब करें और सपोर्ट करें। इस सुंदर नज़ारे में आप देख सकते हो कि पहाड़ों के ऊपर बादलों का भी एक अद्भुत नज़ारा आपको देखने को मिल रहा है। ये देखिए। ऐसा लग रहा है जैसे कि पहाड़ों पर बादल अपना आसन बिछाए हुए बैठे हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।